गांव के किनारे एक छोटा खेत था, वहीं रहते थे एक तोता और एक कबूतर। दोनों ने मिलकर ठान लिया, अब हम खुद खेती करेंगे। तोते ने बीज बोए, कबूतर ने पानी डाला, दिन रात मेहनत की, धूप में भी बारिश में भी। कुछ ही हफ्तों में खेत में हरी फसल लहराने लगी। तोते ने कहा, देख कबूतर, हमारी मेहनत रंग लाई। कबूतर मुस्कुराया, जब दिल साफ हो तो मिट्टी भी सोना बन जाती है। फिर दोनों ने मिलकर दाने बांटे, भूखे चिड़ियों में और गांव के बच्चों में। और उस दिन से सबने कहा, तोता और कबूतर ने सिखाया, साथ रहो तो चमत्कार होता है।